देखिए ये क्वेश्चन कैसे 60 सेकंड से भी कम में सोल्व होता है। यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन में इन दोनों का स्क्वायर कर लेंगे, तो x का जब स्क्वायर करेंगे तो 3 + 5 + 2 इंटू √3 इंटू √5 2√15 हो जाएगा। और वाई स्क्वायर का मान होगा 8 + 2 + 2 इंटू √8 इंटू √2 2√16। √16 का मान होता है 4, तो 4 इंटू 2। इस प्रकार वाई स्क्वायर का मान हो जाएगा हमारे पास में 18। वाई स्क्वायर बड़ा है, अतः ऑप्शन 3 y = x हमारा आंसर होगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। जय